अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू अवर घड़ी वाला प्रोजेक्ट। हम बैटरी खरीद तो लाए हैं बट देयर इज़ अ प्रॉब्लम, देयर इज़ ना डिफरेंस इन द साइज़। ओके, अब साइज़ मेरे पास प्रॉपर अवेलेबल नहीं था परचेज़ के टाइम, ना उनके पास अवेलेबल था, तो इट इज़ बिगर देन इन लेंथ और इसे फिट करना आई डोंट थिंक इट्स अ गुड आइडिया। लेकिन इसकी थिकनेस कम है, ये 180 मिली एम्प्स की है इफ़ यू कैन रीड दिस, और इट इज़ 80। ओके, अनरीडेबल सी चीज़ है। मैं फ़ोटोज़ डाल दूँगा। ओके, फ़ोटोज़ डालने के लिए फ़ोटोज़ हम खींच बाद में याद नहीं रहता, तो ये प्रॉपर लाइटिंग कंडीशन में ऐसे किया। And that's next one. And आपको मैं थोड़ा सेटअप समझा दूँ अपना। देखें, ये तो कैमरा जिसके ज़रिए आप देख रहे हैं सब। उसके बाद है ये हमारा रिकॉर्डर पड़ा हुआ है एंड इट्स ऑल। अब हम इसे टेस्ट करेंगे। देखिए, कल मुझे टेस्टिंग में सेम अब इशू आ रहा था जो इसके साथ आ रहा है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो देखी हो तो इसमें पता क्या है ये नेगेटिव में नेगेटिव एंटर हुई, ये पॉजिटिव वाली है, पॉजिटिव में पॉजिटिव एंटर हो गई। ओके, अब बात इस तरह है, ये रीडिंग आपके सामने कैसे रखें? हाँ, ऐसे ही सही है। रीडिंग्स क्लियरली नजर आ रही होंगी, आई जो थिंक सो। अब चक्कर इस तरह था, जब मैं इसे टेस्ट कर रहा था तो इससे जब मैं टेस्ट कर रहा था इस तरह, उधर देखें नो आउटपुट आ रही है, मिली वोल्ट्स में आ रहा है। इट्स नॉट गुड थिंग। और अगर मैं बैटरी के ऊपर से डायरेक्ट चेक कर रहा हूँ, जैसा कि ये इसकी थर्मल टेप उतार दी हमने, साइड पे रखेंगे क्योंकि वापस चढ़ानी भी है। ओके, अब इसमें बात इसमें है, अगर इसके में जो बोर्ड के थ्रू हमें कनेक्शंस हैं, ये आप प्रॉपर्ली देख सकते हैं। ये जो बोर्ड के ऊपर कनेक्शंस हैं वायर के, अगर उससे मैं चेक करता हूँ तो मीटर पे देख सकते हैं आप क्या आउटपुट आ रही है। नथिंग मच मिली वोल्ट्स में वो आउटपुट आ रही है। अगर मैं इसकी डायरेक्ट पिंस के ऊपर रखता हूँ बैटरी की, तो 2.9 आ रही है आउटपुट। और ये प्रॉब्लम सेम, मैं इसकी थर्मल टेप वापस लगा दूँ। थर्मल का पोजीशन बन गया ना, ओके। और इससे मैंने ऐसे एंड ऐसे एंड दैट्स गोइंग टू बी बैक देयर। भाई साइंटिस्ट हो गया आपका, मेरे हाथ ही बड़े मोटे हैं, आपको कैमरे में नजर नहीं आता कुछ। ठीक है, अब हम इस बैटरी पे आ जाते हैं। अब इसे मैं इसकी पिंस के साथ डायरेक्टली चेक करता हूँ कि वायर्स के साथ। इसे मैंने यहाँ से अटैच किया एंड इसे मैंने किया यहाँ से अटैच, तो यहाँ भी वही केस है, मिली वोल्ट्स में आउटपुट आ रही है, मिली वोल्ट्स में आउटपुट आ रही है। फिर अगर सेम मैं बैटरी से चेक करूँ तो 1 पॉइंट है, 2 पॉइंट है समथिंग। ओके, थर्मल टेप का भी मेरे पास स्टॉक कोई नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सख्त संगीदी से काम ले रहा हूँ, बट वही सच्चाई है। ये हमने बोर्ड के साइड पर लगाइए। अब इधर मैं डायरेक्ट पिन से अटैच करता हूँ बोर्ड के साथ। अभी बोर्ड के साथ हम अटैच कर रहे हैं पिंस। अभी मिली वोल्ट्स में आउटपुट, अगर मैं इसके साथ अटैच करूँ तो 2.1 समथिंग आ रही है हमारे पास आउटपुट। अब प्रॉब्लम इस तरह है, या ये कोई इनका ऐसे ही है कि जब पावर ली जाती है तो बैटरीज इस तरह डिज़ाइन की गई हैं कि पावर ली जाती है तो ये उसे पावर देती हैं। या कोई बैटरी में फॉल्ट है। अब ये
अब उसका ये भी हो सकता है कि मैंने क्या वजह घड़ी खोल दी हो, क्योंकि पहले भी इस तरह का इसने मसला किया था। मैं चार्जिंग पर लगा रहा था और ये ऑन नहीं हो रही थी, फिर थोड़ी देर बाद ये ऑन हो गई थी। अभी मैं मीटर को साइड पर करना हूँ। वो एयरपॉड्स वाली वीडियो में जैसे देखा होगा, हमने इसकी आउटपुट वगैरह टेस्ट की थी। इसे मैं चार्ज के ऊपर लगाता हूँ। ये मैग्नेटिकली अटैच होगी इसकी पिंस। बैटरी को इसकी जगह पे रख दिया जाए एंड क्लोज किया जाए इसे। पावर बटन में कॉन्स्टेंटली लॉन्ग प्रेस कर रहा हूँ, बट नो डिस्प्ले। किसी किस्म का कोई डिस्प्ले नहीं आ रहा। अब इसमें क्या किया जा सकता है? नो एनी सॉर्ट ऑफ डिस्प्ले दोनों बटन में। अब ये है कि बैटरी चेंज करके टेस्ट कर दें। उसके लिए हमें इसे मज़ीद टेयर डाउन करना पड़ेगा। वेयर इज़ माय ट्विज़र्स? ये हमारा टूल्स वाला होल्डर है। इसके अंदर हमारा ये प्रायर टूल और ये हमारे ट्विज़र्स, बाकी शीट का भी यहाँ। अब इसमें हमें ये करना है कि इसे मैं डी अटैच कर रहा हूँ। ये अच्छा, इसे ज़रूरत नहीं है डी अटैच करने की। ये जो है डिस्प्ले रिफ्लेक्स में डी अटैच किया। अब इसके लिए मैंने स्पेशल डब्बी रखी हुई है। ये देखें, अब टूथपिक लगी है, इसे खोला, इसमें से हमने टूथपिक्स निकाल के साइड पर रख दिए। और ये हमारा जो डिस्प्ले है, इसके लिए हमारे पास माइक्रो फाइबर पड़ा हुआ है जो काफ़ी गंदे हालात में। इसके अंदर इसे फोल्ड कर देंगे और ये हमारा डिस्प्ले गया इधर। उसके बाद हम ये बोर्ड में डालेंगे। उसके लिए ये एक और फ्लेक्स है, ये फ्लेक्स है इस टाइल की एंड प्लस ये जो नीचे प्रॉक्सिमिटी एक्सरसाइज सेंसर्स हैं उनकी इस फ्लेक्स को भी निकाल देंगे। बैटरी को भी बॉडी से रखते हैं। ये फ्लेक्स से देख सकते हैं आप, ऐसे जाके इधर कनेक्ट हो रही है। क्वालिटी के लिए थोड़ा सा सॉरी, मेरे पास अभी माउंट नहीं है, तो मैं इधर अपना मोबाइल डायरेक्टली माउंट कर देता। उसके बाद ये इधर थर्मल टेप लगी हुई है। ये थर्मल टेप को हम उतार देंगे। ट्विज़र की जो आगे से ना, जो भी कहना है वो भी फिलहाल स्ट्रेट को नहीं है, अनइवन है, इसलिए वो ऊपर मसा करेंगे। फिर हमें फ्लिप हेड स्क्रू ड्राइवर चाहिए। उसके जरिए ये दो आप देख सकते हैं, दो फ्लिप हेड वाले स्क्रूज हैं। मैं ऐसी पिक्चर लेने बाद में आपको वो भी शो कर देंगे। बैटरी को वापस जगह पे रखें। ओके, एंड देन सम लाइटिंग इज रिक्वायर्ड एंड हम अपना रिकॉर्डर खोलें। अभी अब इसमें ऐसा है कि ऐसे अनस्क्रू करेंगे हम। ओके, उसी बॉक्स में रखेंगे क्योंकि टोटली दो स्क्रू हैं इसके अंदर। ओके, डर डर के काम करना पड़ रहा है। एंड देन हम इसका बोर्ड रिमूव करते हैं। किधर से होगा? तो याद है, इसका बोर्ड टोटली रिमूव नहीं होता, इसके लिए पावर बटन के साथ जुड़ा हुआ इसे रिमूव करना पड़ेगा। ये पावर बटन आप देख रहे हैं, इसके साथ जुड़ा हुआ है, इसे मैं रिमूव कर देता हूँ। एंड दिस इज रिमूव हुआ स्पीकर और माइक के साथ। माइक है, पता नहीं क्या है, वाइब्रेशन मोटर लग रही है ये ना, ये वाइब्रेशन मोटर है। एंड दिस इज प्रोबेबली द स्पीकर। इन दोनों के साथ रखा है, इसलिए बॉडी को साथ रखना पड़ेगा। अब हमें सोल्डरिंग करनी है, तो क्या करें? कोई तरीका तो होगा इन्हें निकालने का। वाइब्रेशन मोटर मुझे निकलती हुई नजर तो नहीं आ रही, इसका कोई हल निकालना तो पड़ेगा। वेरी एनर्जेटिक पर्सन। इफ आई हैव द वायर कटर, चलें वो नहीं है। हम ऐसा कर रहे हैं कि बैटरी की वायर्स को काटते हैं और वायर्स को ही कनेक्ट कर देते हैं, बट उसमें प्रॉब्लम ये है हमारे पास सोल्डर नहीं है फिलहाल, एंड सोल्डर के बगैर ये काम हो नहीं सकता। तो इट मीन्स दैट वी शुड नीड अ पार्ट 2। ठीक है, इट्स एंड शेयर। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर कारनामा। अब इसके पार्ट 2 का इंतज़ार करें।